बिग ब्रेकिंग प्रतापगढ़। लाखों रुपए खर्च करने के बाद भी भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ गई बहरापुर गांव में शासन की महत्वाकांक्षी योजनाएं। हैंडपंप रिबोर मरम्मत के नाम पर लाखों का घोटाला, ग्रामीणों ने लगाए भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप। खबर प्रतापगढ़ जिले के मानधाता ब्लॉक से है, जहां बहरापुर गांव पंचायत में लाखों की भेंट चढ़ गई शासन की महत्वाकांक्षी योजनाएं। हैंडपंप रिबोर मरम्मत के नाम पर लाखों का घोटाला, ग्रामीणों ने लगाए भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप। हैंडपंप रिबोर मरम्मत के नाम पर ग्राम प्रधान कर गए लाखों का खेला। बिना तकनीकी जांच के मनमाने ढंग से ग्राम पंचायत का बजट निकालकर जमकर हुआ पैसों का बंदरबाट। ग्राम पंचायत बहरापुर यादव बस्ती के ग्रामीणों का आरोप है कि ग्राम प्रधान राकेश कुमार सरोज आज तक इस बस्ती में नहीं कराए एक भी हैंडपंप मरम्मत व रिबोर और न ही कोई विकास कार्य। सड़क, पानी निकासी आदि मूलभूत सुविधाओं से वंचित ग्रामीणों ने ग्राम प्रधान के द्वारा किए गए विकास कार्यों की पोल खोलकर रख दी। आरोप है कि सरकारी धन का खूब जमकर दुरुपयोग व बंदरबाट हुआ, लेकिन जमीनी हकीकत में विकास कार्य के नाम पर कुछ नहीं। सरकार को बदनाम करने में कहीं कोई कसर नहीं छोड़ रहे हैं ग्राम प्रधान। नाली, खरंजा, रास्ता व पीने के पानी तक की कोई व्यवस्था नहीं। बस्ती में हैंडपंप मरम्मत रिबोर सिर्फ कागजों में हुआ, जमीनी हकीकत में नहीं हुआ। इस बस्ती में कोई सरकारी कार्य नहीं हुआ। सरकारी धन डकार गए ग्राम प्रधान। विकासखंड मानदाता के ग्राम पंचायत बहरापुर में सरकारी धन के दुरुपयोग का मामला प्रकाश में आया है। एक तरफ योगी और मोदी सरकार भ्रष्टाचार पर अंकुश लगाने के लिए हर संभव प्रयास कर पारदर्शिता की बात कर रही है, वहीं कमीशनखोरी का खेल जनता की मूलभूत व्यवस्थाओं से वंचित कर रहा है। ऐसा नज़ारा ग्राम बहरापुर में देखने को मिला, जहां उच्च अधिकारियों द्वारा ग्राम पंचायतों में भ्रष्टाचार के लिए जिम्मेदार प्रधान व पंचायत सचिव पर कोई कार्रवाई नहीं की जा रही। प्रतापगढ़ से धर्मेंद्र दुबे की विशेष रिपोर्ट।